कि भाई दिखाने की आदत हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल द आरजे व्लॉग्स पे। और आपका भाई राधे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता है आपके अपने YouTube चैनल आरजे व्लॉग पे। लोकेशन थंबनेल और टाइटल देख के आप समझ चुके होंगे कौन सी है। बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी, भर भर के मेरे भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि यार उसी लोकेशन पे जाओ, उसी लोकेशन पे जाओ, दो बच्चों की आत्मा वाली लोकेशन पे। तो यार आप लोगों की खातिर जैसा आप बोलोगे वैसा आपका भाई करता है। और आज भी इतनी डिमांड थी, इसी वजह से आपका भाई इस लोकेशन पे वापस क्लियर करने के लिए पहुंचा है कि यार आखिर वो जो बच्चों की आत्मा दिखाई दी थी वो आज भी दिखाई देती है क्या। लोकेशन जस्ट मेरे पीछे है, यही वो रास्ता है, पास में ही तालाब है। लेकिन कुछ मेरे भाई है जो कहते हैं कि यार आप 8 बजे चले जाते हो, 9 बजे चले जाते हो, तो यार उनके लिए गूगल टाइम शो करना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले गूगल टाइम शो करके दिखा देते हैं। कि भाई दिखावे की आदत नहीं है, लेकिन ये मेरे उन भाइयों के लिए है यार जिनको यकीन नहीं है। 11:12 7 फरवरी। ठीक है दोस्तों, यकीन हो गया होगा क्योंकि मैं रोज रोज गूगल टाइम शो नहीं करता दोस्तों। मेरे काम में कितनी सच्चाई है, मैं लोकेशन विजिट कर रहा हूँ वो ऐसे ही पता लग जाता है कि यार रात के कितनी बजे कहाँ हम है या नहीं है। तो ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करूँगा, चलते हैं लोकेशन की तरफ। लोकेशन आप पे छिपी हुई नहीं है। और जो मेरे भाई नए हैं उनको बता दूं कि इस वीडियो का जो पार्ट फर्स्ट है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जिन्होंने नहीं देखा वो जाके देख सकते हैं। और ये पार्ट 2 है। ये वही हड्डियाँ है जो आपने शायद फर्स्ट पार्ट में देखी थी। रात काफ़ी हो चुकी है दोस्तों। यहाँ से दोस्तों वो तालाब शुरू होता है जिस पे कहा जाता है, एक बार मैं मेरे भाइयों से स्टोरी वापस शेयर कर लूँ कि आखिर यहाँ हुआ क्या था। ये पोंड जो तालाब है वो हॉन्टेड क्यों है। यहाँ की जो स्टोरी है दोस्तों, स्कूल के 2 बच्चे थे, वो स्कूल से छूटने के बाद दिन के समय में इसी तालाब में नहाने आए थे और गलती से उनका पाँव फिसला और उनकी मौत हो गई। अब मौत होने के बाद उनकी आत्मा यहाँ क्यों दिखाई देती है या क्यों लोगों को परेशान करती है, तो उसके पीछे का रीज़न ये है दोस्तों कि उन बच्चों की जो मौत हुई थी वो थी अकाल मौत। उनकी जो उम्र थी उससे पहले ही उनकी मौत हो गई और उनका जो बचा हुआ जीवन काल था वो चला गया था भूत योनि में, यानी उनकी आत्मा भटक रही है और अभी भी वो लोगों को दिखाई देती है। मैंने उनके घर वालों से मिलने की भी कोशिश करी दोस्तों, लेकिन शायद वो मिले नहीं, बात करना नहीं चाहते थे। तो यार शायद आज रात को यहाँ से विजिट करने के बाद अगर सही सलामत निकले तो यार मैं मॉर्निंग में उनसे मिल के ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में आपसे चर्चा करूँगा कि यार क्या कहा उन्होंने या क्या नहीं। तो
बढ़ते हैं आगे की तरफ। ये जो तालाब है दोस्तों, इसकी मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यार इसमें क्या है, जगह जगह है ना खुदाई करी हुई है भाई, ध्यान से। यहाँ पे क्या दोस्तों, जगह जगह खुदाई करी हुई है। पहले से काफ़ी गहरा लंबा चौड़ा था, लेकिन आसपास के गांव में कहीं कुछ मिट्टी वगैरह की ज़रूरत पड़ती है तो इसी तालाब से खोद के लेके जाते हैं, और वो जगह जगह खड्डे कर रखे। इस वजह से उन बच्चों को पता नहीं पड़ा और उनके पाँव फिसल गए। ये जो है आप तालाब देख पा रहे हो, वो चारों तरफ कैप्चर करके दिखा देना। और आवाज़ आएगी? हाँ भाई दोस्तों, ये जो तालाब है काफ़ी गहरा है। ये तो देख के अंदाज़ा लग रहा है कि पानी इतना साफ़ सुथरा है, गहराई का आप अंदाज़ा इसे देख के लगा सकते हो। और पास में ही वो गांव है दोस्तों, जहाँ आपको लाइटें दिख रही है, वहीं से वो बच्चे थे उसी गांव के। और जब मैं फर्स्ट टाइम इस लोकेशन पे आया दोस्तों, जो तालाब का पीछे वाला किनारा है, वहाँ पे उन बच्चों की आत्मा दिखाई दी थी। उसमें से एक बच्चा जैसे बचाओ बचाओ ऐसे कुछ ऐसे करके खड़ा था। शायद हो सके वो चीज़ क्लियर कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हुई हो, शायद मेरे से भी कोई मिस्टेक हुई हो। तो आज वो चीज़ की कौन है दोस्तों, जैसे इस तालाब के पास में पहुँचे एक्टिविटी होना शुरू हो चुकी है। बिना देर गवाए आगे बढ़ते हैं। तो आज वो चीज़ क्लियर करके ही जाएंगे कि यार वो बच्चे आज भी दिखाई देते हैं क्या हमें। और सामने है दोस्तों, यार एक अजीब सा डर का माहौल हो जाता है इसी जगह पे आने के बाद कि यार वो चीज़ हमें गलत समझ के हमारे साथ कुछ गलत ना कर दे, हम अपना नुकसान ना करवा ले। पूरे तालाब को रिवील करना दोस्तों पॉसिबल नहीं है, लेकिन जहाँ जहाँ लोगों को वो आत्मा दिखाई दी और फर्स्ट टाइम मुझे दिखाई दी, उस जगह चल के एक बार कोशिश करते हैं देखने की कि आप वापस से वो चीज़ दिखाई देती है क्या। देख पा रहे दोस्तों, जगह जगह गड्ढे खुदे हुए, शायद इन्हीं की वजह से ये सब हुआ था। और एक बार ऊपर करना, सामने फेंके गए उसी जगह, देखो शायद कैमरे में रिकॉर्ड हुए थे। दोस्तों, जब मैं पहले आया था तो ये तालाब का वो सामने वाला किनारा दिखाई दे रहा है, वहाँ पे वो बच्चे खड़े थे। तो एक बार उसी जगह चल के देखने की कोशिश करते हैं। आवाज़ आई? हाँ भाई दोस्तों, शायद कैमरे में रिकॉर्ड हुई होगी, बच्चे की रोने की आवाज़ आई थी। भाई आ गया ध्यान से। एक बार भाई कैमरा चारों तरफ करके दिखा दे, अगर कोई चीज़ दिखे तो बताना। यहीं पे दोस्तों उसी जगह वो चीज़ दिखाई दी थी, तो बच्चे यहीं खड़े थे और यहीं पे एग्जैक्ट लोकेशन है दोस्तों। मैंने पता करा था कि उनकी मौत आखिर हुई कौन सी जगह थी, क्योंकि तालाब बहुत बड़ा है तो मेरे को भी पता नहीं था। आज इस लोकेशन पे आने से पहले मैंने गांव वालों से पूछा था कि यार वो तो एक बंदा आया था मेरे साथ और दिन में विजिट करवाया था कि भैया इस जगह वो नहा रहे थे, और जब वो नहाने उतरे तो दोस्तों यहाँ पानी भरा हुआ था और वो धीरे धीरे आगे बढ़े तो यहाँ पे पाँव फिसलते उनकी मौत हो गई। तब से वो बच्चे यहीं घूमते दिखाई देते हैं। तो आगे करना एक बार उसको फ्लाइट कर। इधर पीछे पीछे
थी ना भाई पानी में। हाँ भाई आ जाओ दौड़ के। देखो यार उनको तो समझ में नहीं आ रहा दोस्तों, आवाज़ आई थी और पानी में से भी आवाज़ आई थी। नजर रख भाई चारों तरफ, फिर कोई पानी में गया। आ गया, चार तरफ कर फटाफट, चार तरफ करके दिखा दोस्तों यार। कितनी आवाज़ आ रही है भाई रोने की। हाँ हाँ भाई नहीं दे रहा है। हाँ भाई देखो आप जो कोई भी हो हमारे सामने आ सकते हो, मैं आपसे यहाँ बात करने आया हूँ। इस तरफ से आवाज़ आ रही है भाई आगे से रोने की। भाई क्लियर आवाज़ आ रही है। हाँ भाई दोस्तों शायद कैमरे में रिकॉर्ड हो रही है नहीं हो रही है पता नहीं, लेकिन इस तरफ से आवाज़ आ रही है। बस तरफ तो अपन चल के आए थे ना, कोई था ही नहीं। हाँ भाई क्या चीज़ है? आ रहा है क्या? हाँ भाई उड़ रहा है कुछ। हाँ भाई आ जाओ। कौन है वहाँ? रिकॉर्ड हो रहा है। हाँ भाई कैमरे में आ रहा है। हाँ भाई आ गया। ये क्या चीज़ है यार? ये ओ तेरी, ओए पानी में कुछ भाई आ गया ऊपर। आराम से भाई। देखो कौन हो आप? दोस्तों क्लियर रोने की आवाज़ आ रही है भाई कैमरे में। हाँ भाई एक बार जूम करने की कोशिश करते हैं। ओ तेरे, ये क्या कर रहा है यार? दोस्तों यार हाँ, क्या करे भाई? भाई कुछ समझ नहीं आ रहा भाई। आगे चलो यार, एक बार मैं बात करने की कोशिश करता हूँ भाई। उधर इधर देखो आप जो कोई भी हो आप हमें नुकसान नहीं पहुँचाओगे। वही करोगे। भाई भाई देखो हमें पता है आपके साथ क्या हुआ है, लेकिन आप लोगों को ऐसे परेशान मत करो। क्या मैं आपसे बात कर सकता हूँ? यार दोस्तों वो कंटिन्यू रोए जा रहे हैं, क्या करे भाई? बात करने की कोशिश करता हूँ भाई, रिकॉर्ड करना जरूरी है। क्या आप चाहते हो हम यहाँ से चले जाए? क्या आपको हमारे यहाँ आना पसंद नहीं? अगर आप चाहते हो हम यहाँ से चले जाए तो हमें कोई इशारा दो, हम यहाँ से निकल जाएंगे। क्या आप चाहते हो हम यहाँ से चले जाए? दोस्तों यार कुछ समझ में नहीं आ रहा, आगे बढ़ो या नहीं बढ़ो। बच्चों की आत्मा शायद कैमरे में क्लियर रिकॉर्ड हुई भाई, रिकॉर्ड हुआ। हाँ भाई लगातार रोने की आवाज़ें आ रही है पीछे यार।
कुछ कह नहीं सकते कंफर्म। शायद पिछली बार ये चीज़ रिकॉर्ड नहीं हुई, लेकिन इस बार बिल्कुल सटीक कैमरे में परफेक्ट ये चीज़ आई है। मैंने खुद अब की बार अपनी आंखों से जाके कैमरे को चेक करा था और कैमरे में वो चीज़ आई थी। और यार दोस्तों, इससे ज़्यादा मैं यहाँ रुक नहीं सकता। और जो चीज़ थी आपके सामने थी, बस तरफ से तो जानते दोस्तों, तालाब का आप आइडिया लगा सकते हो यार कितना लंबा चौड़ा और कितना गहरा है। यार इन बच्चों के साथ भाई रास्ता शायद उस तरफ से गलत आ गए दोस्तों, रास्ता पीछे की तरफ से है। ध्यान में नहीं है ठीक यार, हम कहाँ से आए थे इस तरफ बस इस तरफ से आए थे दोस्तों। जो भी वो चीज़ थी आपके सामने थी यार। मैं अब की बार इनके घर वालों से मिल के जाऊँगा और बात करने की कोशिश करूँगा। यार ये जिस हालत में थे यार, मेरे से पहले भी देखा नहीं गया और आज में मैं अपने आप को ज़्यादा देर वहाँ रोक नहीं सका। यार ये चीज़ें बहुत ख़तरनाक होती है दोस्तों। आपको लगता होगा कि भाई आप चले गए वहाँ से, भाग गए, लेकिन हमें पता है कि यार ऐसी जगहों पे रुकना खतरे से खाली नहीं है, इसलिए ज़्यादा देर तक वहाँ रुक नहीं सकते। पता नहीं वो हमें किस नज़रिए से ले, हमारे को हानि पहुँचा दे, कुछ भी कर दे। तो यार आज के लिए बस इतना ही, और वीडियो को कर देना यार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। निकलता हूँ मैं यहाँ से, और दोस्तों इनके घर वालों से बात करके जो भी होगा मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। चलो भाई बंद करो, भाई बंद करो।